है दोस्तों, आज मैं लेके आ गया हूं और एक धमाकेदार वीडियो जो देख के हैरान हो जाओगी क्योंकि इसने सबसे यूनिक डिजाइन का घर बना दिया। सबसे पहले एक लकड़ी का फ्रेम लेके उसके अंदर में जाली बैठा के सीमेंट से कवर कर देता है। फिर 3 ऐसा पिलर उठाता है जो आप कभी देखे नहीं होंगे। उसके बाद एक साइड कोने में ईंट के मदद से कुछ चिमनी जैसा जोड़ देता है। फिर सीधा सीढ़ी बना देता है। उसके बाद सेंटरिंग करके ढलाई कर देता है। उसके बाद ईंट के मदद से चारों साइड में ईंट जोड़ देता है। ऐसे करते करते ऊपर तक ले जाता है। फिर ऊपर में सीढ़ी जैसा लकड़ी बैठा के ढलाई कर देता है। फिर पुटिंग करके घिस देता है, अच्छे तरीके से फिनिशिंग कर देता है। फिर सफेद कलर कर देता है फाइनल लुक देखने से पहले। बेटा, मुझे देख के इग्नोर मत करना। आज जो भी इस वीडियो को देखकर लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा उसे अगले 2 घंटे में खुशखबरी मिलेगा। लेकिन ना हो तो करके देखना। और हाँ, जाते जाते कमेंट में जय माता दी जरूर लिखना।